अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, जो भी लोग हमें देख रहे हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि भाई आप लोग ये न्यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आप लोगों से भी मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि भाई आप लोग एक दूसरे को ताउन कीजिए, एक दूसरे की रिस्पेक्ट कीजिए, एक दूसरे को हेल्प कीजिए। और तमाम लोग जो ग्राउंड फ्लोर पे रह रहे हैं, वो कोशिश करके सेकंड फ्लोर या थर्ड फ्लोर या जो भी मोहल्ले के बिल्डिंग हैं वहाँ पे चले जाए, थोड़ा बहुत पकाने का सामान, कपड़े ले लेके, बच्चों को ले लेके। इस तरह आप लोग एक दूसरे को जब सब लोग मिलके सहारा बनेंगे, तो इंशाल्लाह आप लोगों को फ़ायदा होगा। और दूसरी ख़ास बात ये है कि आप थोड़ा बहुत मिनिमम सामान सब लोग रख लेंगे, तो आप लोगों के लिए फ़ायदा ये होगा कि भाई एक दूसरे को आप लोग शेयर कर सकते हैं अपनी चीज़ें। और ख़ास बात ये है कि अगर आप लोग शेयर करेंगे तो आप लोगों के अंदर मोहब्बत आएगी। और फिलहाल अपने आप को सब भुला के एक होके एक जगह रहिए। और कोशिश कीजिए कि ग्राउंड फ्लोर पे आप लोग कभी ना रहे, ना फर्स्ट फ्लोर पे रहे। कोशिश करें कि ऊपर रहे, क्योंकि अभी जो न्यूज़ आ रही है वो 2 दिन के अंदर यानी 48 घंटे के अंदर बारिश तेज़ हो सकती है पहले से ज़्यादा। तो इसमें आप लोगों को सावधानी बरतने की ज़रूरत है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और इस बात की भी चिंता मत करें कि भाई कौन मदद के लिए आएगा, क्या आएगा। आप लोगों को खुद अल्लाह से कनेक्ट होना है। जब अल्लाह से कनेक्ट हो जाएंगे तो अल्लाह की मदद आ जाएगी। मेरी जस्ट गुजारिश ये है कि थोड़ा पानी अपने साथ रख ले, बरसने का पानी, पीने का पानी, वज़ू करे। अगर वज़ू के लिए पानी नहीं है तो तयम्मुम कर ले, तयम्मुम करे, वज़ू करे, रोज़े के मतलब वज़ू की हालत में रहे और दुआएं मांगते रहे, इस्तग़फ़ार करते रहे। अल्लाह गफ़ूरुर रहीम है, माफ़ करने वाला अल्लाह ताला। आप जब अल्लाह के सामने झुक जाएंगे, नमाज़ पढ़ेंगे और ज़िक्र करेंगे, तौबा इस्तग़फ़ार करेंगे, तो अल्लाह कबूल करेगा। अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेगा। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़े, कलमा पढ़े, दुरूद शरीफ पढ़े। ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को आसमान की तरफ देख के दुआ करे। बच्चों की दुआ अल्लाह ताला कबूल करता है, बच्चों के साथ बैठ के दुआ करे। सब दिल से भुला दे, सब कुछ दिल से लोगों को माफ़ कर दे। गया क्या गया, नहीं गया, इन खा लिया, उन खा लिया, ज़मीनें हड़प लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, सब भूल जाए। अब आपको अपने आप को अल्लाह से कनेक्ट करना है, अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द करना है। ये वक्त आ गया, आप अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द करें, माफ़ कर दे सब लोगों को। और ये भी बोले कि अल्लाह ताला मैं सबको माफ़ कर दिया हूँ या माफ़ कर दी हूँ, तू भी मुझे माफ़ कर दे। तो अल्लाह ताला जब ऐसी हालत को देखेंगे तो अल्लाह ताला माफ़ कर देगा। जो कुछ पहले था उससे 1000 गुना अल्लाह ताला आपको आगे देगा। अब आप ये नियत रखिए कि अल्लाह ताला मैं सबको माफ़ कर दिया या माफ़ कर दी है। अल्लाह ताला मैं ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह मैं आगे भी अच्छे काम करूँगा या करूँगी। इस तरह जब आप बात करेंगे अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला आपकी बात कबूल करेगा। ये वक्त है अल्लाह से जुड़ने का। तौबा इस्तग़फ़ार करके अल्लाह से जुड़े, बच्चों को भी तौबा इस्तग़फ़ार में बिठाएँ। और कोशिश करें कि भाई तमाम बिल्डिंग के लोग छत पे चले जाए, या जो जिनका सेकंड फ्लोर है वो फर्स्ट फ्लोर वाले, ग्राउंड फ्लोर वाले सेकंड फ्लोर पे चले जाए, या जितनी ऊंची ऊपर है ऊपर चले जाए, या मोहल्ला छोड़ दे या दूसरी जगह चले जाए। ज़रूरी है, देखिए आप लोग परेशान मत हो, घबराहट मत हो, इसका उसका इंतज़ार मत करें, सब लोग एक होके रहे। अल्लाह आप लोगों की ज़रूर मदद करेगा। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ते रहे। और अऊज़ु बिकलिमतिल्लाहि ताम्मति मिन शर्रि मा खलक़। इस चीज़ को रिकॉर्ड कर ले, मैं जो आपको जो बता रहा हूँ इसको रिकॉर्ड कर ले। अऊज़ु बिकलिमतिल्लाहि ताम्मति मिन शर्रि मा खलक़। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा फरमान है। ये जब आप पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला सांप, बिच्छू, अज़दा, मगरमच्छ, जिन, भूत, प्रेत, ये सबसे अल्लाह ताला महफूज रखेगा इंशाअल्लाह। ये पढ़ते रहे, अल्लाह से मांगते रहे। अल्लाह को जब आप एक जान के अल्लाह को मांग रहे हैं तो अल्लाह ताला खुद एक है, आपकी एक एक बन के आपको अल्लाह ताला मदद करके दिखाएगा। आप लोगों को नीचे ज़मीन में एक हो जाना है, एक होके अल्लाह से मांगना है। अल्लाह एक है, अल्लाह आपकी मदद करेगा। ज़रूर अपने आप को अल्लाह से कनेक्ट करें, इंशाअल्लाह आपकी ज़रूर अल्लाह ताला मदद करेगा।